चले। हम तो कब से तैयार हैं, तुम्हें खाते खाते मरे जा रहे हो। अरे साले साइकिल को एकदम हेलीकॉप्टर बना के रखे हो। अब हम नहीं जाएंगे तुम्हारे साइकिल पर। अच्छा ठीक है, साइकिल पर मत बैठना, अब हम पैदल चलेंगे। रुको जरा। ऐसे तो हम मम्मी के घर पहुंच ही नहीं पाएंगे। अरे काहे परेशान हो रही हैं? 35 किलोमीटर तो हम चल आए हैं, बस 2 किलोमीटर और बचा है। और अभी तो रुको। अरे ये तो वापस घर पे पहुंच गए।